لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وأفضل المرسلين سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وطبيب نفوسنا مولانا ومولى الثقلين جد الحسن والحسين بالقاسم مصطفى محمد اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم وعلى أهل بيته الطيبين الأطهرين الأكرمين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا اللهم صل على محمد وآل محمد واللعنة الدائمة الباقية على أعدائهم أجمعين من الآن إلى يوم الدين أما بعد فقد قال المعصوم عليه الصلاة والسلام اللهم اجعل لي فيه إلى مرضاتك دليلا حضرات کرام السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ماہ مبارک رمضان کی 21ویں تاریخ کی دعا کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہیں. ہاں پہلا ہی جملہ ہے امام معصوم علیہ الصلوۃ والسلام کا بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہم اجعل لی فیہ الی مرضاتک دلیلا معبود اپنی مرضی کے حصول کے لیے ہماری رہنمائی فرما. بے شک اللہ نے کسی بھی انسان کو بغیر رہنما کے نہیں چھوڑا ہے. اللہ نے سب کے لیے رہنمائی کا انتظام کیا ہے بشرطے کہ اس رہنما سے انسان کیسے استفادہ کرتا ہے یہ الگ مسئلہ ہے. اللہ نے روایات کے بنا پر دو طریقے کے رہنما کا انتظام کیا ہر انسان کے لیے. ایک وہ رہنما کے جو دکھائی دیتا ہے, ایک وہ رہنما کے جو دکھائی نہیں دیتا ہے. جو رہنما دکھائی نہیں دیتا ہے وہ انتہائی اہم ہے. وہ رہنما کے جو دکھائی نہیں دیتا ہے وہ انسان کی عقل اور اس کا شعور ہے کہ جو اللہ نے اسے دیا ہے. یہ عقل و شعور اتنا اہم ہے کہ اللہ نے اپنی ساری مخلوقات میں جب جو ہے وہ اس مخلوق کو خلق کیا گیا جس کو عقل و شعور کے ساتھ بھیجا تھا, جسے انسان کہا جاتا ہے, اس کی خلقت پر اللہ نے فخر و مباحت کیا ہے. یہ فخر و مباحت پروردگار عالم کی جانب سے انسانیت کی خلقت کے اوپر صرف اس کے عقل و شعور کی بنا پر ہے کہ اللہ نے اسے صاحب عقل و صاحب شعور بنا کے بھیجا تھا. خوب یعنی یہ بندہ جو ہے وہ کیا ہے, اللہ کی بارگاہ میں محترم اس لیے ہے, اللہ کی نگاہ میں محترم اس لیے ہے کہ وہ باشعور ہے, باعقل ہے. ٹھیک ہے, اللہ نے اسی لیے اس کی خلقت پر فخر و مباحات کیا ہے. یہی عقل جو ہے وہ اللہ نے جو اس کے اندر رکھی تھی, اسی عقل کو اللہ نے اس کے لیے ہادی بنایا ہے, رہنما بنایا ہے. یہی عقل جو ہے وہ کیا ہے, اس کے لیے ہدایت کرنے والی, اسے راستہ دکھانے والی, اسے جو ہے وہ کیا ہے صحیح اور غلط کی تمیز کرانے والی اور سمجھانے والی ہے. لہٰذا یہ بات روایتوں میں بھی ہے کہ اللہ نے دو طریقے کے ہادی انسانوں کے لیے بنائے ہیں. ایک ہادی وہ کہ جو دکھائی نہیں دیتا, وہ دکھائی دینے والا ہادی نہ دکھائی دینے والا ہادی وہ عقل ہے, وہ شعور ہے کہ جو اللہ نے سب کے لیے مہیا فرمایا ہر انسان کے لیے. اور دوسرا جو دکھائی دینے والے وہ انبیاء ہیں, آئمہ ہیں, جن کو ہدایت کا ذمہ اللہ نے دیا ہے. یاد رکھیں کہ وہ ہادی کے جو دکھائی دے رہے ہیں انبیاء اور آئمہ کے صورت میں, وہ جو نظر آنے والے ہدایت کرنے والے لوگ تھے, وہ بھی اسی عقل کے ہی جو ہے وہ پیمانے پر لوگوں کی ہدایت کرتے تھے. ان کا کام صرف یہ تھا کہ جو عقل اللہ نے دی ہے بندے کو, اس عقل کے ملکے کو, اس کی صلاحیت کو, اس کی طاقت کو, اس کی استعداد کو یہ اجاگر کرتے تھے, یہ اور ظاہر کرتے تھے, بتاتے تھے کہ تمہارے اندر کیا ہے. خوب اسی لیے جو انبیاء اور آئمہ جو ہے وہ کسی کو جب بھی کوئی بات بتاتے اس کے عقل کے حساب سے بتاتے تھے, اس کے جو ہے وہ اس کے شعور کے حساب سے بتاتے تھے. اور یہ بات ہے کہ کوئی بندہ اتنی ہی جو ہے وہ ہدایت لے سکتا ہے جتنی اس کی عقل ہو, جتنا اس کا شعور ہو. تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ ہادی ظاہری اور ظاہر ہونے والے رہنما, جو ظاہری ہدایت کرنے والے جو ہے وہ آئمہ اور انبیاء تھے, ان کی ہدایت بھی اسی وقت مؤثر اور کارگر ہوگی کہ جب عقل جو ہے وہ انسان کے صحیح و سالم ہوگی, شعور جو ہے وہ کیا ہے صحیح و سالم ہوگا. وہی اگر کسی کا جو ہے وہ کیا ہے شعور صحیح و سالم نہ ہو تو امام اور نبی کی ہدایت بھی مؤثر نہیں ہو سکتی. اللہ اور امام کی ہدایت اور رہنمائی اسی وقت مؤثر ہو سکتی ہے اور اسی کے لیے مؤثر ہو سکتی ہے کہ جو صاحب عقل و شعور اور صاحب درک و فہم ہو. اگر آدمی واقعی سمجھدار ہے تو کیا ہے اس کے لیے امام کی اور نبی کی ہدایت کیا ہے مؤثر ہوتی ہے. اللہ کی مرضی کے لیے متعدد باتیں ہیں, متعدد چیزیں ہیں کہ جو اللہ کی مرضی کے حصول کے لیے ضروری ہیں. ٹھیک ہے, اللہ نے جو کیا ہے بہت ساری چیزیں اپنی مرضی کے حصول کے لیے
इंसानों को बताई है, उसमें क्या है कि एक तो ये है अक्ल व शऊर, दूसरे क्या है उसने कुछ अपने जो है वो ख़ास बंदों को खल्क किया कि जिनके ज़रिए से अल्लाह की मर्ज़ी हासिल की जा सकती है। इनके लिए खुद खुदा ने कहा बिस्मिल्लाह रहमान रहीम वमा तशाऊन इल्ला अन यशा अल्लाह, है ना, अहले बैत अलैहिस्सलाम के सिलसिले में कि अहले बैत रसूल अलैहिस्सलाम कुछ चाहते नहीं, वही चाहते जो खुदा चाहता है। इनकी अक्ल, इनका इदराक और इनका शऊर इस मंजिल पर है कि इनकी मंशा, इनकी मशीयत खुदा की मशीयत है, या अमल में इतने बुलंद बाला हैं। अहले बैत अलैहिस्सलाम की मर्जी क्या है? अल्लाह की मर्जी, बिलखसूस जनाब सैयदा सलामुल्लाह अलैहा की मर्जी क्या है? अल्लाह की मर्जी, पैगंबर की हदीस मौजूद है इस सिलसिले में। खूब जो कोई वीर, इसका मतलब आसान हो गई बात कि जो शख्स ये चाहता है कि अल्लाह की मर्जी तक पहुँचे, लाजिम है कि वो अल्लाह से पहले अहले बैत को राज़ी करे, बिलखसूस जनाब सैयदा सलामुल्लाह अलैहा को राज़ी करे ताकि अल्लाह की मर्जी तक वो आसानी से पहुँच सके। अगला जुमला, वला तजअल लिश्शैतान फीह अला सबीला, मेरे अल्लाह इस रास्ते में यानी तेरी मर्जी तक पहुंचने वाला जो रास्ता है इसमें क्या है, शैतान हमारे पर मुसल्लत ना हो सके। बेशक शैतान ने क्या है ये वादा भी किया है कि जो है वो जो तेरा रास्ता है उस रास्ते में बैठूंगा, लोगों को बहकाऊंगा, बरगलाऊंगा। अल्लाह ने भी जो है वो इजाजत दे दी, जाओ जो मेरा नेक बंदा होगा, जो मेरा सालेह बंदा होगा, जो वाकई मोमिन होगा, वो तेरे बहकाने में नहीं आएगा, जहाँ बहका सके तो बहका ले, ठीक है। लेकिन इस शैतान के सिलसिले में हमको और आपको क्या है, हम वक्त मतवज रहना है कि ये शख्स जो है वो क्या है, ये मौजूद क्या है, बड़ी मक्कार मौजूद है। शैतान से बड़ा दुनिया में कोई मक्कार नहीं, इसलिए कि एक तरफ जो है वो इंसान से अपनी हमदर्दी का भी इजहार करता है कभी कभी, ठीक है, इसके तरफ आयात और रिवायत में इशारा है कि कभी कभी जो है वो इंसान से अपनी हमदर्दी का भी इजहार करता है और साथ ही साथ क्या है इसकी दीन और दुनिया को बर्बाद करने में भी क्या है लगा रहता है, प्लान्स बनाते रहता है, वो छोड़ता नहीं है। सोचना चाहिए हमको और आपको कि मर्दूद बारगाह कैसे हो गया शैतान, जबकि जो है वो जिन था और जो है वो मलाइका की सफ़ में इबादत इलाही अंजाम दिया करता था, क्यों ये मर्दूद बारगाह हो गया? जवाब मिलेगा कि जो है वो एक सजदे की मुखालफत की बना पर। खूब ज़्यादा तफसील ना अर्ज करते हुए बस एक बात आपके सामने अर्ज़ कर दें कि एक सजदा जो है वो ना करने वाला, एक सजदे की मुखालफत करने वाला अल्लाह की बारगाह से भगाया जा सकता है, मरदूद है जो है वो बारगाह इलाही हो सकता है। तो वो लोग के जो सैकड़ों और हज़ारों सजदे रोज़ तर्क करते हों और अपनी ज़िंदगी में तर्क कर चुके हों, शैतान क्या है नए नए हरबे, तरह तरह के हरबे इस्तेमाल करता है इंसान को गिरफ्तार करने के लिए, इंसान को धोखा देने के लिए, इंसान को फरेब देने के लिए, उसकी दुनिया और आखिरत दोनों ख़राब करने के लिए। कहते हैं एक शख्स ने शैतान को ख्वाब में देखा, ख्वाब में देखा कि वो बहुत सारी जो जंजीरें लिए हुए हैं और बहुत सारी जंजीरों को लेकर के खड़ा हुआ है। इस शख्स ने जो ख्वाब में देख रहा शैतान को, उसने कहा भाई ये सारी जंजीरें क्यों लिए हुए हो, कहे के लिए इतनी सारी जंजीरें ले रखी तुमने? कहा साहब जो इन्हीं जंजीरों से लोगों को हम क्या है कैद करते हैं, अपने बस में करते हैं, इन्हीं जंजीरों से बांधते हैं। कहा तरह तरह की जंजीरें क्यों ले रखी है? कहा जो जैसा होता है उसके लिए वैसी जंजीर का इस्तेमाल करते हैं, हल्की जंजीर है उसके लिए कि जो बआसानी जो है वो क्या हमारी कैद में आ सकता है, हमारी गिरफ्त में आ सकता है, उसके लिए हल्की जंजीर का इस्तेमाल करते हैं। ये ज़रा मोटी वाली जो है वो क्या है उसके लिए, जिसका ईमान ज़्यादा कवी हो थोड़ा सा उसके लिए, और मोटे और मजबूत जो जंजीर है उसके लिए कि जो वाकई पूरी तरीके से मुस्तहकम हो ईमान में, जिस पर गिरफ्त पाना जो है वो बहुत मुश्किल होता है उसके लिए जंजीर है, उसे जो है वो कैद करना होता है। तो इसलिए जो है वो अलग अलग जो है वो तरह की जंजीरें रखी हैं, अलग अलग जो है वो क्या है ताकत की जंजीरें रखी हैं कि जो अलग अलग इंसानों के लिए काम आ सकें। जो शख्स ख्वाब देख रहा था शैतान को जंजीरें ले हुए और ये बातें कर रहा था, उसने पूछा कि मेरे लिए कौन सी है? तो उसने कहा कि तुम्हारे लिए कोई जंजीर नहीं है। तो उसने कहा खुश होकर पूछा कि सोचा कि साहब हम तो बच गए। उसने पूछा कि क्यों हमारे लिए कोई जंजीर क्यों नहीं है? तो कहने लगा कि भैया तुम्हारे लिए जंजीर की ज़रूरत ही नहीं है,
तुम बगैर जंजीर के भी हमारी गिरफ्त में आ जाते हो, तुम बगैर जंजीर के भी हमारी कैद में आ जाते हो, समझे आप। शैतान जो है वो तरह तरह के हरबे इस्तेमाल करता है कि इंसान को अपनी गिरफ्त में ले सके, इंसान को कैद बना सके, इंसान को कैद कर सके, अपना मोती बना सके। वो नए नए तरीके इंसान के लिए शैतान ले आता है कि वो उसे अपनी गिरफ्त में ले सके। लिहाजा हम सबको हमेशा क्या है, इस बात की तरफ मुतवज्जे रहना चाहिए, होशियार रहना चाहिए कि शैतान जो है वो नए नए हरबे लाता है, लिहाजा हम भी तरीके निकालें बचने के उससे। आखिरी जुमला, वजअल जन्नत ली मंजिलन मकीला, माफ कीजिएगा। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन व सल्लल्लाहु अला मुहम्मद व आलिहि तहिरीन। रिवायत में है कि छींक आने के बाद अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन कहना है और व सल्लल्लाहु अला मुहम्मद व आलिहि तहिरीन भी कहना है। وَجْعَلِ الْجَنَّةَ لِي مَنْزِلًا وَمَقِيلًا, معبود ہمارے لیے جنت کو ہماری منزل قرار دے, ہماری منزل قرار دے, آرام گاہ جنت کو قرار دینا۔ یا قاضی الحاجات, اے حاجتوں کو پورا کرنے والے, قبول کرنے والے پروردگار, ہمارے لیے جنت کیا ہے, ہماری آخری منزل۔ بہت ساری باتیں اس سلسلے میں ہیں۔ ظاہر سے بات ہے کہ جو لوگ شیطان سے جو ہے وہ اس جنگ میں جیت جاتے ہیں, اس کے حربے سے بچ جاتے ہیں, اس کی قید میں نہیں جاتے ہیں, اس کی زنجیروں میں نہیں اسیر ہوتے ہیں, انہیں اجرت کے طور پر, انعام کے طور پر اللہ بہشت عنایت کرتا ہے۔ جو لوگ شیطان کی قید سے آزاد رہ جاتے ہیں اپنے جو ہے وہ عمل اور ایمان کی بنا پر, وہ کیا ہے, اللہ کی طرف سے اس اجر اور انعام کے مستحق ہوتے ہیں۔ اس اجر اور انعام کا نام ہے جنت اور بہشت۔ یقیناً جنت جو کیا ہے, میعاد ہے, وہ مقام ہے کہ جس کا اللہ نے انسانوں سے وعدہ کیا ہے, ٹھیک ہے, اللہ نے جس سے وعدہ کیا ہے۔ اور بے شک جنت جو ہے بہت ہی خوبصورت جگہ ہے۔ جنت کے اوصاف قرآن میں روایات میں موجود ہیں, بہت خوبصورت جگہ ہے۔ جنت سے زیادہ خوبصورت کوئی علاقہ نہیں ہے, نہ آسمان پر نہ جو ہے وہ یہاں پر۔ اسی لیے جب جو ہے وہ نجف و کربلا جیسے جو مقدس مقامات کی تشبیہ دی جاتی ہے تو جنت سے کہا جاتا ہے کہ یہ جنت ہے, اس لیے کہ جنت واقعی جو کیا ہے, بہت خوبصورت ہے, بے انتہا خوبصورت ہے۔ یہ خوبصورت انعام جو ہے وہ ان کو ملتا ہے کہ جو شیطان سے اس جنگ کو جیت جاتے ہیں۔ جنت کی خوبصورتی کے آگے کسی کی خوبصورتی کیا ہے, مومن کی نگاہ میں نہیں ٹکتی۔ جنت کی خوبصورتی کے آگے کسی بھی شے کی خوبصورتی انسان کی نگاہ میں نہیں رکتی, جچتی نہیں انسان کی نگاہ میں, واقعی اگر مومن ہے تو۔ اب نوجوان سن رہے ہیں تو واقعہ سن لیجیے۔ ہمارے ساتویں امام, امام موسیٰ کاظم علیہ الصلوۃ والسلام, جن پہ ہمارے والدین قربان ہو جائیں, ہماری جانیں قربان ہوں, سب سے زیادہ قید و بند اور مشقتوں کی زندگی بسر کرنے والے ہمارے یہی امام ہیں۔ جوانی اور پیری جو ہے وہ کیا ہے, دونوں حصہ امام کا زندان میں گزر۔ اور زندان میں صرف یہ نہیں کہ زندان میں ہیں, بلکہ جو ہے وہ زندان میں طرح طرح کی مصیبتیں بھی, آزمائش بھی ہیں, امتحانات ہیں۔ انہی آزمائشوں میں, انہی امتحان میں ایک امتحان یہ بھی تھا ہارون رشید ملعون کی طرف سے کہ اس نے ایک دن جو ہے وہ انتہائی خوبصورت اور انتہائی حسین و جمیل طوائف کو, ایک بد کردار عورت کو زندان میں بھیجا کہ, اور یہ کہہ کے بھیجا کہ جا جو ہے وہ امام ہفتوم کو, امام موسیٰ کاظم علیہ الصلوۃ والسلام کو اپنی طرف متوجہ کر۔ اللہ اعوذ باللہ۔
और कहा अगर तुम मुतवज्जे कर लेगे अपनी तरफ तो जो क्या है हम तुझे बहुत सारा इनाम देंगे। आई जिंदान में इसी बात के लिए भेजेगी थी कि वो इमाम को अपनी तरफ मुतवज्जे कर सके। लेकिन सुनिएगा तारीख ने क्या लिखा है, वो तारीख के जो दुश्मन के जो है वो दरबारों से होकर के आई है, वो तारीख के जो दुश्मनों के जो है वो क्या है हजूम से होकर के आई है। उस तारीख ने भी ये लिखा कि यह औरत गई तो इमाम के पास, लेकिन जब इमाम के पास पहुंची तो इसने देखा कि इमाम सिवाय माबूद की इबादत के किसी तरफ मुतवज्जे नहीं, सर सजदे खालिक में है, जिक्र इलाही में मसरूफ हैं, इबादतों पर इबादतें हैं, सजदों पर सजदे, इंतज़ार करती रही कि किसी तरह से अपनी तरफ मुतवज्जे कर ले। हरबे नाकाम हुए और यकायक वो हुआ कि जिसकी उम्मीद हारून रशीद को भी न थी, ये फाहिशा ये बदकिरदार औरत जो इमाम को अपनी तरफ मुतवज्जे करने के लिए आई थी, इमाम की इबादतों से, इमाम की दुआओं से, इमाम के सजदों से, इमाम की नमाजों से इतना मुतासिर हुई और ऐसा मुतवज्जे हुई इमाम की तरफ कि फिर ये इमाम की ताबे हो गई और इसने भी अपना सर सजदे में रख दिया, अल्लाह की इबादत मसरूफ हो गई, अल्लाह की इताअत मसरूफ हो गई, बाहर निकाली गई। पूछा गया कि तुम्हें जिस काम के लिए भेजा गया तो तुमने वो काम क्यों ना किया, तो उसने कहा कि इमाम का किरदार ही ऐसा है कि वो हमको मुतासिर कर गया, हमने लाख चाहा कि इमाम हमारी तरफ मुतवज्जे हो जाए लेकिन हमारी तरफ मुतवज्जे ना हुए इमाम, बल्कि हम उनकी तरफ मुतवज्जे हो गए। और नतीजा फिर यह हुआ कि वो इमाम के दीन का कलमा पढ़ती हुई बाहर आई। खूब, ये सिर्फ मिसाल है लेकिन क्या है समझने के लिए जरूरी है, अक्ल फहम को क्या है उस्तवार करने के लिए, अक्ल शऊर का सही इस्तेमाल करने के लिए बेहतरीन वाकया है कि अल्लाह ने जन्नत से बड़ी कोई जैव खूबसूरत शय नहीं बनाई है, लिहाजा इंसान उसकी खूबसूरती की तरफ मुतवज्जे रहे, जिसके लिए इमाम का यह वाकया है कि ऐसी खूबसूरत औरत भी क्या है अपनी तरफ मुतवज्जे ना कर सकी। और इसी का नाम है जिहाद बिन नफ्स, इसी का नाम है जिहाद बिन नफ्स, वो जिहाद के जो नफ्स के जरिए से किया जाए, अपनी आरजुओं के जरिए से किया जाए, अपनी ख्वाहिशों के जरिए से किया जाए, सख्त है ये। ठीक है, इमाम ने अपने नफ्स से जिहाद करके ही जो क्या है उसको अपना गर्विदा बना लिया, अपना मुतवर बना लिया, और इस औरत ने भी जो क्या है अपने नफ्स से जिहाद किया इमाम की सीरत को अपनाने के लिए, अच्छाइयों को अपनाने के लिए, उनके सजदे और इबादतों को अपनाने के लिए, नफ्स से जिहाद किया इसने, अक्ल व शऊर का सही इस्तेमाल किया, शैतान के हर्ब क्या है नाकाम हो गए दोनों तरफ से। तो जन्नत उनके लिए के जो क्या है मोमिन है, वो के जो साहिबान अक्ल व शऊर हैं, वो के जो साहिबान ज़िक्र व इबादत हैं, वो के जो वाकई अल्लाह के मुती व फरमाबरदार हैं, उनके लिए अल्लाह ने वादा किया जन्नत का, अब जन्नत से खूबसूरत कोई शय नहीं। ये जन्नत जो है वो जिहाद बिन नफ्स में कामयाबी के बाद मिलती है इंसान को, जिहाद बिन नफ्स में जीतने के बाद, अपने नफ्स से लड़ने में जो आदमी कामयाब होता है उसके लिए जन्नत है। ठीक है, हजरत अमीर उलमोमिन जो कि इनकी शहादत का मौका है मौला अमीर उलमोमिन के लिए, अदा इन्हीं की गुफ्तगू के ऊपर जो है वो क्या है अपनी बात तमाम करते हैं। हजरत अमीर उलमोमिन अली इब्न अबी तालिब सल्लल्लाहु अलैहि का इरशाद ग्रामी के सिर्फ वही लोग जन्नत में दाखिल होंगे जो अपने नफ्स से जंग करते हैं। फरमाया मौला ने कि जो अपने नफ्स से जंग करते हैं वही लोग क्या है जन्नत में दाखिल हो। कौन नहीं चाहता जन्नत में जाए,
इसके लिए अपने नफ से लड़ना होगा, अपने नफ से जिहाद करना होगा, अपने नफ से क्या है लड़ाई लड़नी होगी। और जब इंसान कामयाब हो जाएगा तो अल्लाह क्या है इस जंग में कामयाबी के बाद इनाम की सूरत में वो देगा कि जिसका उसने वादा किया, और वो बहिश्त है, वो जन्नत है। या काज़ी अल हाजात, ए मेरे वो खुदा की जो हाजतों को पूरा करने वाला है, बेशक अल्लाह ही जो है वो क्या है सबकी हाजतों को पूरा करता है। मासूम अलैहिस्सलाम, इमाम अलैहिस्सलाम के वसीले से भी जो दुआएं जाती हैं दरहकीकत कबूलियत जो है खुदा की तरफ से है, वो कबूल भी इसलिए करता है कि इनका वसीला दिया गया है। या काज़ी अल हाजात, खुदा क्या है हाजतों को पूरा करने वाला है। परवरदिगारा मौका है शहादत वलाए मुत्तकियान हज़रत अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम का, तेरे अब्द ख़ास के शहादत का मौका है। परवरदिगारा हम सबको तौफीक दे के सही मानों में तेरी इबादत और अपने नफ्स से जिहाद कर सकें, शैतान के फरेब और हरबों से बच सकें। मबूद तुझे आसफ़ मोहम्मद और आले मोहम्मद का मैं सही मानों में अलवी और पैरवे अमीरुल मोमिनीन अली अलैहिस्सलाम बनने की तौफीक करामत फरमा। मेरे अल्लाह तुझे वासब मोहम्मद और आले मोहम्मद का मैं ज़्यादा ज़्यादा अमाल सालिहा की तौफीक करामत फरमा। हमारे अमाल को शरफ कबूलियत इनायत फरमा। हमारे उलमाए कराम के मराज़े कराम की मुहाफ़ज़त फरमा। आतबात आलियात रोज़ात मुक़द्दसात महफूज़ फरमा। मेरे अल्लाह तुझे वासब मोहम्मद और आले मोहम्मद के इमाम ज़माना के दौर में ताजिल फरमा। हम सब को उनके मुख़लिस आवान अंसार में शुमार फरमा। रब्बना तक़ब्बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउल अलीम व तुब अलैना इन्नका अंतत तव्वाबुर रहीम। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।